समाजसेवक शेख कमरू यांनी खैरमम्ममत प्लॉट येथील सर्व्हिस गल्लीतील नाल्यांची केली स्वखर्चाने सफाई सर्व्हिस गल्लीतील नाल्यांमधून निघाला दोन ते तीन ट्रॅक्टर नाल्यांचा कचरा मनपाची झाली पोलखोल खैरममत प्लॉट येथील मोठा नाला सफाईकरिता महापालिकेने नाल्यावरील धाबे तोडून टाकले होते त्यानंतर लोकसभा आचारसंहिता आल्याने मनपाने ते धाबे नव्याने बनवले नाही तसेच नालासफाईही केली नाही तर येथील सर्विस गल्लीतील सुद्धा नाल्यांची सफाई केली नाही त्यामुळे येथील दुकानदारांनी स्वखर्चाने नाल्यांवर धाबे बनवले तर अद्यापही येथील नाला व सर्विस गल्लीतील नाल्या साफसफाई न झाल्याने सहकार्य आहे नागरिकांचे आरक्षण आहे लोकप्रतिनिधी फक्त निवडणूक आली की अशा समस्यांकडे लक्ष देतात आणि निवडणूक झाली की दुर्लक्ष करतात महापालिका बरखास्त झाल्याने कोणतेही नगरसेवक आता याकडे लक्ष देत नाहीत त्या अनुषंगाने आज दिनांक एकोणतीस जून रोजी सकाळी अकरा वाजता येथील समाजसेवक शेख कमरू यांनी स्वतःच्या खर्चाने खाजगी सफाई कर्मचारी बोलावून सर्व सर्व्हिस गल्ल्यातील नाल्यांची सफाई केली तर यावेळी दोन ते तीन ट्रॅक्टर नाल्यातील घाण निघाली होती यामुळे महापालिकेने पावसाळ्याआधी नाला व नाल्या साफसफाई कुठे राबवली हा सुद्धा प्रश्न उपस्थित झाला आहे वालेकुम जय हिंद मैं शेख कमरुद्दीन शेख बशीरुद्दीन खैर मोहम्मद पलाट रामपी नगर यूना शहर अकोला से अमाना चौक ताज नगर चौक खैर मोहम्मद पलाट रामपी नगर ये जितने भी सारे गल्ले हैं नगर तक बारह गल्लियाँ और अधिक ये साल छह महीने से सफा नहीं हुए मैं शासन को अभी पड़ी है या नहीं है महानगर पालिका से मेम्बर सदस्य रद्द हो गई ये तब पता है मुझे मगर कुछ कर्मचारी इधर आ रहे तो मैं डेढ़ महीने दो तो महीने से इनको बोल रहा हूँ कि देखो ये बहुत कचरा हो गया इल्लिया बड़े बड़े हो गए इल्लिया की फोटो है मेरे पास तो इन्होंने जरा सा भी केयर नहीं लिया तो मैंने आज तीन चार जने काम सफाई वाले लेके आया उनको तीन हजार रुपये में ठहराया एक ट्रैक्टर अभी फुल भर के गया आधा ट्रैक्टर वहां पड़ा हुआ है आधी गली भी नहीं हुई अभी उसके अंदर इल्या देख सकते हैं आप इतने बड़े बड़े इल्या है और खैर मोहम्मद बलाड में मैंने कल सया लिया हूं इससे पहले क्या हुआ कि मदीना चौक के ऊपर थोड़ी सी किसी ने कम्पलेन किया था तो डेढ़ बजे के टाइम पे शासन के लोग आए के नाले के ऊपर के ढापे तीन शर्ट काट लो चौबीस घंटे की वार्निंग नहीं तो सख्त से सख्त सकस कार्रवाई होगी तो हमने उनका पालन करते हुए दस बारह घंटे के अंदर गरीब लोगों ने सब दुकानदारों ने तीन शर्ट ढापे तोल ताड़ के सब निकाल लिए बोले तो नाला सफा हो रहा नाला सफा हुआ नहीं और लोगों को गरीब लोगों के भाड़े से दुकाना है छह हजार सात सात हजार रुपए महीने से दुकाना है दो महीने दुकाना बंद रहे भाड़ा वैसे देना पड़ा और एक एक शेड को ढापों को तीस तीस ती, बीस हजार रुपए गरीब लोगों को खर्चा आया वो कारण ये नालिया वल्या सफा नहीं हो रहे हैं तो पूरे मोहल्लों ने नंबर के साथ सया दिए मेरे को और तीन रुपए से एक गली का वादा किए एक एक गली तीन तीन हजार रुपए में हम सफा करा रहे हैं शासन से बस इतनी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि जो चौक पे मलमा पड़ा हुआ है वो उठा ले